आज भाई अपनी इस बाइक की डिलक्स की अपने को सर्विस करवानी है, तो चलो अभी मिस्त्री के पास चलते हैं भाई। वैसे BS6 है, इसका ज़्यादा कुछ नहीं, कार्बोरेटर वगैरह इसका होता नहीं, नॉर्मल फ्यूल डालना है। इस बाइक का भाई हमें मोबिल चेंज करवाना, और ये प्रदीप भाई हमारे आते ही ना यहाँ पे मजाक करने लग गया है, ठीक है ना। अरे ये भाई अपना भाई बाइक बार बार स्लप मारने के कारण ठंड के अंदर हेलो गेट हो गई, देख ले छत पे ले बस होगी सर्विस है, चैन चैन रही है। जो मोबाइल की डब्बा अपने बाइक में था, बाकी सर्विस होगी, डन हो जाएगी। बहुत बढ़िया बना दिया ना तिरुपति धाम। तेरी बनाऊंगा ये है जी अपना विकास उर्फ कर दिया रे ना मेरी वीडियो बन जाए भाई को ने कर दे यार। ओए मेरी वीडियो बन जाए भाई। अरे सुदामा तू को यार वीडियो बना दे, ओ देखी यार मूल को